आइए दोस्तों देखते हैं गाड़ी के जापानी नट को कैसे खोला जाता है। कभी कभी कुछ नट बोल्ट ऐसे होते हैं जो मार्केट में आसानी से नहीं मिलते, इसलिए इन्हें निकालना मुश्किल हो जाता है। ऐसे में खराद मशीन की मदद ली जाती है। खराद कारीगर मशीन पर नट को आहिस्ता आहिस्ता कटिंग करता है। जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं कि मशीन नट को थोड़ा थोड़ा करके कम कर रही है। इस तरीके से नट कट जाता है और बोल्ट सही सलामत बच जाता है। आखिर में मशीन की सफाई और फिनिशिंग के बाद काम मुकम्मल हो जाता है।